Today I will teach you subject English chapter number 2 sound of vowel ए ई। इसके पहले हमने कौन सा चैप्टर सीखा था? सबको याद है ना? हमने ए साउंड वाला चैप्टर लर्न किया था। अब हम कौन सा लर्न करने वाले हैं? ए ई। तो हम ए ई में क्या करेंगे? दोनों ए हुए तो ये वाले ए में हम हेड टिल करेंगे सभी वर्ड्स में। ठीक है, लुक एट द पिक्चर। ये क्या लिखा है देखो तो, रीड करो तो। वेब यानी मकड़ी का झाला। जो स्पाइडर होता है ना, वो अपना घर बनाता है ना, तो उसको हम क्या बोलेंगे? वेब। आप लोगों ने देखा होगा, थोड़े दिन के लिए अगर घर से बाहर घूमने के लिए गए, घर को बंद करके 5 डेज 15 डेज, तो घर जब हम बंद करके जाते हैं तो इसमें स्पाइडर अपना घर कॉर्नर में बना लेता है, तो इसको हमें क्या बोलना है? वेब। वेब। नेक्स्ट क्या लिखा है ये? ये क्या है? पिक्चर देखो तो। यस, आपके घर में ऐसा बेड होता है ना, जिसके ऊपर हम सोते हैं, लेटते हैं, तो ये है बेड। बेड यानी हमारे सोने के लिए जो जगह होती है, बेड, वो। नेक्स्ट ये क्या लिखा है? देखो तो, यहाँ पे देखो तो, ये बॉय है, वो क्या कर रहा है? तो यहाँ पे देखो, इसके सामने ये कौन है? यस, ये है खरगोश। ये कौन है? खरगोश है, रैबिट है। तो ये बॉय रैबिट को क्या दे रहा है? यस, कैरट दे रहा है, वो खिला रहा है। तो फेड का मतलब क्या हुआ? तो फेड यानी किसी को खिलाना। तो आपके घर में भी छोटे छोटे भाई बहन होंगे, तो आपने देखा होगा कि आपकी मम्मा है, वो छोटे भाई बहन को ऐसे अपने हाथों से खाना खिलाते हैं। तो इसको हमें क्या बोलना है? फेड। नेक्स्ट ये रीड करो, क्या लिखा है? देखो तो ये एरो कहाँ पे जा रहा है? यस, ये क्या है? ये सर्कल है, बट विच कलर ऑफ द सर्कल? यहाँ पे देखो तो, इसमें कौन सा कलर फिल अप किया गया है? यस, रेड कलर। तो रेड कलर बच्चों को बहुत ही पसंद है। आपको पता है ना, रेड कलर की बहुत सारी चीजें होती है। स्ट्रॉबेरी तो वो भी रेड कलर, एप्पल तो वो भी रेड कलर, टोमेटो तो वो भी रेड कलर का। तो ये है रेड। हमारे सभी के ब्लड का कलर कौन सा है? तो रेड कलर। सभी का ब्लड एक जैसा होता है, रेड कलर का। तो ये है रेड। हम कैसे स्पीक करेंगे इसको? रेड। नेक्स्ट, कम ऑन, देखो ये वाला वर्ड, लुक एट दिस वर्ड। ये क्या लिखा है? रीड करो तो। ये तो लिखा है यानी क्या होगा? तो यहाँ पे देखो, एक लड़का है, एक लड़की है, यहाँ पे नीचे ये फायर है, फायर के सामने लड़का और लड़की एक बंधन में बंध रहे हैं, तो वो दोनों शादी कर रहे हैं। आपने घर में भी कभी सुना होगा, आज मेरे अंकल की शादी है, मैं अंकल की शादी में जाने वाला हूँ, ऐसा आपने कभी सुना होगा। और आप कभी कई लोगों की शादी में गए होंगे, तो जो हम शादी में जाते हैं, इसको क्या बोलना है? तो एक लड़का और एक लड़की की जो शादी होती है, तो हम इसको क्या बोलेंगे? नेक्स्ट, लुक एट दिस वर्ड। विच वर्ड इज दिस? रीड करो तो। वो क्या हुआ? बैग यानी क्या हुआ? देखो तो, इसका पिक्चर कहाँ पे है?
यस, ये रहा इसका पिक्चर। देखो तो ये एक बुढ़ा आदमी है, इसके हाथ में क्या है? एक बाउल है। तो वो क्या कर रहा है ऐसे? तो वो ऐसे बाउल लेके बैठा है, वो किसी के पास कुछ मांग रहा है। तो बेग यानी दूसरों के पास कुछ मांगना। तो वो क्या है? बाएगा। किसी के पास से कोई कुछ मांगता है तो इसको क्या बोलते हैं? बेग। आपने कई रास्ते पे भी कभी देखा होगा, छोटे छोटे बच्चे या कोई बूढ़े या कोई जवान ऐसे बाउल लेके रास्ते पे बैठे होते हैं। वो कुछ मांगते हैं कि मुझे कुछ दे दो, मुझे पैसा दे दो या मुझे खाना दे दो। तो ये है बैग। बैगो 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 बैगो। नेक्स्ट वर्ड रीड करो तो कौन सा वर्ड है ये? लो ए ग। Lego, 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 Lego। पिक्चर देखो इसका, ये रहा लेग। लेग यानी हमारा बॉडी पार्ट्स, पैर हमारा। लेगो जिससे हम रन कर सकते हैं, वॉक कर सकते हैं, जंप कर सकते हैं। तो ये है लेग। इसको हम कैसे स्पीक करेंगे? Lego, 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 Lego। नेक्स्ट वर्ड रीड करो यहाँ पे। विच इज द नेक्स्ट वर्ड? प-ए-ग। ये है पेग। ये क्या है? पेग। इसको हम कैसे स्पीक करेंगे? प-ए-गो, पेगो। लुक एट द पिक्चर। इसका पिक्चर देखो। हाँ, जो क्लिप जैसा दिखता है। आपको पता होगा आपके घर में भी पैद होंगे, क्योंकि मम्मी जो कपड़े डोरी पे सुखाती है ना, लटकाती है ना, तो इसके ऊपर वो क्या लगाती है? नीचे गिर न जाए कपड़े, इसके लिए उसके ऊपर ऐसे पैग लगाती है। तो ये है पैग। पैगो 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 पैगो। ठीक है, तो यहाँ पे देखो ये क्या है? Whatever, wherever, better, better, forever, feather। फिर ये radar, radar। नेक्स्ट ये क्या है? Whatever, weather। नेक्स्ट पिक्चर देखो। Bagger, bagger। नेक्स्ट Lego, Lego। और यहाँ पे पाएगा पेगा। हेलो स्टूडेंट्स, तो अब हम साउंड ऑफ वोवेल ई के न्यू वर्ड्स लर्न करने वाले हैं। लेट्स स्टार्ट। लुक एट द पिक्चर। क्या लिखा है यहाँ पे? देखो तो, ब ए नो। ब ए नो, बेनो। हम इसको कैसे स्पीक करेंगे? बेनो, बेनो। लुक एट द पिक्चर। देखो ये बेंटेन का बैन है। आप सब कार्टून देखते हो ना, इसमें बेंटेन देखते हो ना, तो ये बेंटेन का बॉय है। इसको हम क्या बोलेंगे? बेन। बेन यानी लड़के का नाम। बेनो, बेनो। नेक्स्ट ये रीड करो। ड ए नो। देखो तो इसका पिक्चर कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया? यस, ये क्या है? देखो तो, डेनो, डेनो। ये जो स्पेस है इसको हम क्या बोलेंगे? डेन। आपको पता है ना, जो वाइल्ड एनिमल्स है इसमें लायन, टाइगर, वो सब कहाँ पे रहते हैं? वो डेन यानी गुफा में रहते हैं। किस में रहते हैं? डेन में रहते हैं। तो ये लायन, और इसका जो हाउस है उसको हम क्या बोलेंगे? डेन। डेनो, डेनो। डेन यानी गुफा। नेक्स्ट वर्ड ह ए नो। पिक्चर देखो इसका। यस, ये क्या है? ये हैन है, वो बर्ड है। हैनो, हैनो। देखो ये हैन है, उसकी बीक भी रेड कलर
कलर की होती है, उसके ऊपर जो क्राउन होता है वो भी रेड कलर का होता है। तो ये है हैन, उसके लेग्स भी रेड कलर के। हैन। नेक्स्ट मोएनो, इसका पिक्चर देखो। मोएनो मेनो, मोएनो को कैसे स्पीक करेंगे? यस, मोएनो मेनो। मेन यानी बहुत सारे लोग एक साथ इकट्ठे होते हैं, जैसे कि आपके ग्रैंडफादर हो, पापा हो, अंकल हो, बड़े भैया हो। तो साथ में जो लोग, एक इंसान नहीं पर एक से ज्यादा लोग, एक से ज्यादा मैन साथ में इकट्ठे होते हैं तो वोवेल ए ई आ जाएगा। मोएनो मेनो। नेक्स्ट यहाँ पे देखो, ये क्या लिखा है? ओ ए नो। इसका पिक्चर तो देखो, ये तो सबने देखा होगा। पोएनो, पोएनो क्या होगा? जो पेन से टीचर एवरीडे लिख रही होती है। पोएनो पेनो, वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की होती है। फिर ये देखो तो क्या है? टो ए नो। इसको हम कैसे स्पीक करेंगे? टेनो टेनो। देखो तो 10 हम कैसे लिखेंगे? यस, 1 0 10। आज सब अपने हैंड्स में फिंगर काउंट करो तो कितनी है? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। यस, हमारे पास 10 फिंगर्स होती है। तो हम इसको कैसे रीड करेंगे? टेनो टेनो। नेक्स्ट ये क्या है? देखो तो, ये य ए स। हाँ, जब हमारा सभी वर्ड अच्छा होता है, गुड होता है, तो टीचर हमें ऐसे राइट का मार्क देती है ना। देखो यहाँ पे ये वाला है ना, तो टीचर हमारा सभी वर्ड को राइट देते हैं। तो हम इसको क्या बोलेंगे? या ऐसा ये सा, या ऐसा ये सा। नेक्स्ट वर्ड रीड करो। ब ए ट, बेटा बेटा। बैट यानी क्या? उसका कोई पिक्चर नहीं है। बैट यानी हमें शर्त लगानी। जैसे आपने स्टोरी सुनी होगी, कब बहुत पहले, कभी टोर्टोइज और रैबिट दोनों के बीच में बैट लगी थी। कौन फर्स्ट जंगल में इस पार से उस पार तक पहुंचता है, तो जो बीच में जो रेस लगती है वो रेस को हम क्या बोलेंगे? बैट। जैसे आप भी कभी कभी अपने छोटे बड़े भाई बहन के साथ राइटिंग में ऐसे बैट लगाते हो ना, मैं फर्स्ट हो जाऊंगा, मैं फर्स्ट हो जाऊंगा, तो हम दोनों के बीच लगी बैट, तो ये है बैट। बेटा बेटा, बेटा बेटा। बैट यानी शर्त लगाना, ठीक है। तो अब हम सारे वर्ड्स एक बार रिवाइज कर लेते हैं। बेनो बेनो, डेनो डेनो, हेनो हेनो, मेनो मेनो, पेनो पेनो, टेनो टेनो, या ऐसा ये सा, बेटा बेटा। तो आप सभी को ये सारे वर्ड्स लर्न करने हैं, याद रखने हैं, ओके। आभार।